हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि Realme 11X 5G फ़ोन में आप लोग साउंड प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकते हो। अगर आपके फ़ोन में जो है साउंड प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है, कॉल आ रहा है लेकिन यहाँ पर आपके फ़ोन में जो है साउंड सुनने को नहीं मिल रहा है, उसके बाद आप लोगों को जो है नोटिफिकेशन साउंड भी सुनने को नहीं मिल रहा है, आप लोग गेम्स वगैरह खेल रहे हो तब भी साउंड नहीं आ रहा है, या मूवी देख रहे हो तब भी आपका जो साउंड है वो नहीं आ रहा है। ठीक है, इस मतलब आपका जो साउंड है वो एकदम ही टोटली बंद हो गया, आपको जो है फ़ोन में साउंड प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है। तो इस प्रॉब्लम को जो है आप लोग कैसे सॉल्व कर सकते हो गाइस, तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा आप लोगों को, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए। और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। साउंड प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपको सबसे पहले जो है यहाँ पर से सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पर से आप लोगों को नीचे स्क्रॉल डाउन कर लेना है। नीचे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा गाइस आप लोगों को, साउंड एंड वाइब्रेशन का, देख सकते हैं गाइस ये वाला ऑप्शन साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन लिखा हुआ है। तो इस पर हमें क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर एकदम सेकेंड वाला ऑप्शन आप लोग देख सकते हो गाइस, डू नॉट डिस्टर्ब लिखा हुआ है। तो इसको शॉर्ट फॉर्म में गाइस DND मोड भी बोलते हैं गाइस, यहाँ पर भी आप लोगों को मिल जाएगा DND मोड, बहुत सारे फ़ोनों में यहाँ पर भी देखने को मिलता है। तो आप लोगों को क्या करना है गाइस, अगर आपके फ़ोन में ये DND मोड ऑन होगा तो तब भी आपके फ़ोन में जो है साउंड प्रॉब्लम देखने को मिल जाएगा। तो आप लोगों को जिस DND मोड को चेक करना है, और DND मोड को चेक करना एकदम ईजी है गाइस। DND मोड ऑन होने से आपके फ़ोन में जो यहाँ पर एक मून का यहाँ पर एक लोगो देखने को मिल जाएगा, देख सकते हो ऊपर की तरफ। तो अगर आपके फ़ोन में भी जो है मून का लोगो देखने को मिल रहा है, इसका मतलब आपका जो DND मोड है वो ऑन है। तो DND मोड ऑन होने से भी आपका साउंड प्रॉब्लम देखने को मिल जाएगा, देख सकते हैं म्यूट ऑल नोटिफिकेशन, अलार्म, टाइमर, कैलेंडर इवेंट्स, यहाँ पर सब साउंड यहाँ पर से ऑफ हो जाएगा। तो अगर आपके फ़ोन में DND मोड ऑन है तो यहाँ पर से इसको ऑफ़ कर दीजिए। DND मोड ऑफ़ करने से ही आपका जो साउंड प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं गाइस एक साउंड मोड का ऑप्शन है, इस पर क्लिक कीजिए। अगर आपके फ़ोन में जो ये साइलेंट मोड में सेट है तब भी आपके फ़ोन में साउंड प्रॉब्लम देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर से इसको चेक कर लीजिए गाइस, अगर साइलेंट मोड पे सेट है तो इसको रिंगिंग पे सेट कर दीजिए। रिंगिंग पे सेट करते ही आपका जो साउंड प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा। उसके बाद नीचे देख सकते हैं गाइस यहाँ पर वॉल्यूम का जो बटन्स है वो 4 यहाँ पर बटन्स देखने को मिलते हैं आप लोगों को। तो यहाँ पर जो है देख सकते हैं, अगर आपके फ़ोन में भी यहाँ पर कुछ इस तरीके से एकदम कम किया हुआ है तो इन सबको फुल करना होगा। अगर कम है तो आपको साउंड प्रॉब्लम देखने को मिलेगा गाइस, तो यहाँ पर से इन सबको फुल कर दीजिए कुछ इस तरीके से। तो देख सकते हैं मैंने यहाँ पर से फुल कर दिया। फुल करते ही आपके फ़ोन में जो साउंड प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर से नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पर एक रिंगटोन का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। ठीक है, रिंगटोन पे क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पर जो रिंगटोन है उसको आप लोगों को सेट करना होगा। अगर आप लोग रिंगटोन को सेट नहीं करोगे तो आपके फ़ोन में जो रिंगटोन है वो नहीं बजेगा। तो यहाँ पर से किसी भी रिंगटोन को आप लोग सेट कर दीजिए। रिंगटोन को सेट करने के बाद आप लोगों को नोटिफिकेशन को भी सेट करना है इस नोटिफिकेशन साउंड को। अगर ये नन पे सेट होगा तो आपके फ़ोन में नोटिफिकेशन आने से कोई भी यहाँ पर साउंड नहीं आएगा। तो इसलिए आप लोगों को यहाँ पर से किसी भी नोटिफिकेशन साउंड को सेट कर लेना है। करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं एक हैप्टिक एंड टोन्स का ऑप्शन होगा, इस पर क्लिक कीजिए। और यहाँ पर से आप लोगों को अगर डायल पे टोन चाहिए तो इसको ऑन कीजिए। लॉक स्क्रीन साउंड, स्क्रीनशॉट साउंड, डिलेशन साउंड, टच साउंड, अगर आप लोगों को ये सब साउंड चाहिए तो यहाँ पर से इसको ऑन कर दीजिए। अगर नहीं चाहिए तो ऑफ करके भी रख सकते हैं। उसके बाद आप लोग और क्या कर सकते हो गाइस, उसके बाद आप लोगों को फिर से सेटिंग में आना है और नीचे स्क्रॉल डाउन कर लेना है। नीचे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा गाइस एडिशनल सेटिंग्स का, तो इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा गाइस एक्सेसिबिलिटी का, तो इस एक्सेसिबिलिटी के ऑप्शन पे क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद ऊपर की तरफ आप लोग देख सकते हैं गाइस एक हियरिंग का सेटिंग्स देखने को मिलेगा, तो इस हियरिंग के सेटिंग पे क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही यहाँ पर आप लोगों का जो हियरिंग सेटिंग है वो यहाँ पर आ जाएगा। तो यहाँ पर से देख सकते हैं गाइस एक मोनो ऑडियो का ऑप्शन है। अगर आपके फ़ोन में ये मोनो ऑडियो ऑन होगा तब भी आपके फ़ोन में साउंड प्रॉब्लम देखने को मिलेगा। साउंड जो है वो कुछ अलग तरीके का आएगा गाइस, इसलिए आप लोगों को मोनो ऑडियो को ऑफ करके रखना है। उसके बाद देख सकते हैं चैनल वॉल्यूम बैलेंसिंग का ऑप्शन है। तो अगर आपके फ़ोन में जो एकदम राइट साइड में होगा कुछ इस तरीके से तब भी साउंड प्रॉब्लम होगा। अगर एकदम राइट साइड में या लेफ़्ट साइड में कहीं भी होगा तो आपको साउंड प्रॉब्लम देखने को मिल जाएगा। तो इसको आप लोगों को एकदम मिडिल में सेट करना है।
तो देख सकते हैं यहाँ पर कुछ इस तरीके से मिडिल में सेट कर दीजिए, आपके फ़ोन में जो साउंड प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा। तो ऐसे करके जो है आप लोग अपने Realme 11X 5G फ़ोन में साउंड प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। तो कैसा लगा आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।